देखो, जब ये आदमी अपने बच्चे को कार में बिठाता है तब इसका बच्चा टेबल पर रखे कार की ओर इशारा करता है और ये आदमी इस बच्चे को ये कार दे देता है। तभी इस बच्चे की कार टूट जाती है। तब ये आदमी दिमाग लगाता है क्यों ना अपने बच्चे के इस खिलौने कार को रियल में बनाया जाए। दरअसल ये आदमी एक मैकेनिक होता है और इसकी बीवी की भी एक हादसे में मृत्यु हो गई थी, लेकिन इसकी बीवी मरने से पहले इससे कहा था कि मेरे बेटे को हमेशा खुश रखना और उसकी सारी ख्वाहिशें पूरी करना, जिस कारण ये आदमी अपने बच्चे के लिए दिन रात मेहनत करता है क्योंकि ये आदमी अपने बेटे से बहुत प्यार करता है। अगर आप भी अपने मम्मी पापा से जरा सा भी प्यार करते हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आखिरकार इस आदमी ने अपने बेटे के लिए ऐसी शानदार कार बना दी जिसे देखकर इसका बेटा बहुत खुश होता है और सब इस आदमी की प्रशंसा करने लगते हैं।